बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप जानते हैं कि छींक आने पर अल्लाह ताला की हम्द का क्यों हुक्म है? दीनदार डॉक्टर्स बयान करते हैं कि जब इंसान को छींक आती है तो इंसान के दिमाग की रगों के अंदर खिंचाव पैदा होता है और उससे डर होता है कि कहीं इंसान की कोई रग, दिमागी रग टूट ना जाए। तो जब छींक आने के बाद बंदा सही सलामत रहता है तो उस नेमत के शुक्राने के तौर पर रब ताला ने बंदे पर लाजम किया है कि वो अल्लाह की हम्द करे। सुभान अल्लाह।